दोस्तों पता नहीं चाइना के लड़कियों है कौन कौन से गेम खेल लेते हैं। इस गेम पर कुछ नहीं करना, बस जंप मारो और डॉलर छापो। पहले यह लड़की आती है और मुश्किल से $100 जीत पाती है, और फिर यह सुंदर सी लड़की कंगारू की तरह जोरदार छलांग लगाती है और फिर $200 जीत लेती है। और फिर यह मोटी गोल मटोल लड़की आती है और एक बार में $400 ले जाती है। और फिर यह लड़की करतब दिखाते हुए आती है, और इस लड़की का लक इतना खराब होता है इसको एक भी पैसा नहीं मिलता। और इस लड़की तो चीटिंग से $300 ले जाती है और एक एक करके सबकी बारी आ जाता है। और अंत में कौन सबसे बड़ा प्राइस लगा वह देखने से पहले इस दुनिया में माँ से बढ़कर कुछ नहीं है। तो आज उस प्यारी माँ के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारे माँ के लिए यह वाला इमोजी कमेंट करें। और अंत में यह लड़की सारा पैसा ले जाती है।